Good morning, class 4. This is me, your subject teacher of SSC, Ratna Mukherjee. And welcome back our class after summer vacation, a wonderful summer vacation you have spent in your home. Be safe at your home. And now, today we will start a new chapter, that is chapter 5, Public and Private Properties. Alright, you can see on my phone, chapter number 5, Public and Private Properties. So, in a very easy note, you can see what is private and what is public property. So, as you can see on blackboard, public, private properties, your home furniture and stainless, and your school furniture, your own properties, your own home properties, these are called in a very short note, that is private property. And what is public property? Public property, post offices, government offices, telegram means telephone offices, railway, airport, then railway station, these are called public properties, and you can, everybody can use everything. Alright, let's get started with a fresh new chapter, that is chapter number 5. Open page number 13, chapter 5, public and private properties. Alright, Rajat went to visit the Red Fort with his family, and you can see on your page number 13, this is Red Fort at Delhi. Alright. He saw a man inscribing a name on a wall with a knife. Means एक आदमी उस red fort के दीवार पर चाकू से नाम लिख रहा था. He asked his father whether he can also do the same. उसने अपने पापा से पूछा क्या वो ये काम कर सकता है. But his father told him that monuments are public property and they are the heritage of India. If you remember, we had studied in last chapter Heritage and Monuments of India. Alright? So, one thing is very common. We cannot write on wall of monument and heritage. These are public properties. That means, इस तरह की public properties पर हम कुछ भी नहीं लिख सकते. In fact, ये बहुत ही illegal होता है कि इस तरह की walls पे हम कुछ भी mention करें. Alright, बच्चों? So, one should never damage them and always protect them. इस तरह की जो properties होती है, इन्हें हमें हमेशा protect करना चाहिए. For example, in a very short note, like your father, your grandfather and your grandfather's father, that means आपके दादाजी, उनके परदादाजी, कई बार आपका जो एक पुश्तैनी घर होता है, सब लोग चाहते हैं कि वो जो हमारा घर है, वो हमेशा सेफ रहे. क्यों? क्योंकि ये हमारे पूर्वजों की निशानी है. ठीक है, सिंबल ऑफ आवर ग्रैंडफादर्स फादर्स एक्सेट्रा. तो उसे हम बहुत ही संभाल के रखते हैं. सिमिलरली इंडियाज हेरिटेज, इंडियाज मॉन्यूमेंट्स, ये हमारे इंडिया के पास्ट को, इंडिया के हिस्ट्री को रिप्रेजेंट करता है. इन दैट केस हमें इन सारी चीजों को बहुत ही केयरफुली रखना चाहिए. क्यों? क्योंकि वी आर द सिटीजन ऑफ इंडिया एंड वी हैव टू प्रोटेक्ट देम. ऑलराइट, सो प्रॉपर्टी कैन बी डिफाइंड एज दैट व्हिच बिलोंग टू सम इंडिविजुअल और ग्रुप्स. प्रॉपर्टीज कैन आइदर बी पब्लिक और प्राइवेट. दैट मींस प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है? जो कि कुछ पर्टिकुलर ग्रुप्स या इंडिविजुअल को रिप्रेजेंट करता है. ऑलराइट, और प्रॉपर्टीज किस तरह की हो सकती है? दो तरह की हो सकती है. सो द फर्स्ट पार्ट इज प्राइवेट एंड द सेकेंड पार्ट पब्लिक. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद फर्स्ट पार्ट, दैट इज प्राइवेट प्रॉपर्टी. प्राइवेट और पर्सनल प्रॉपर्टी इज प्रॉपर्टी विच इज ओन्ड बाय अ सिंगल पर्सन और अ स्मॉल ग्रुप. जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि आपके अगर कोई पुश्तैनी घर है जो आपके दादाजी या उनके फादर ने बनाया है, तो आपके फादर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि उसको संभाल के रखें. एंड आफ्टर योर फादर, आपके पापा के बाद, योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, यू हैव टू प्रोटेक्ट योर पुश्तैनी घर. मतलब अपने उस घर को आपको प्रोटेक्शन देना होगा. ऑलराइट, आर शेयर्ड बाय फैमिली मेंबर्स. सो दीज आर प्राइवेट प्रॉपर्टी ऑफ द फैमिली. All members take care of their private property so that it lasts longer. एक और चीज है जो private property में count होती है, that is your furniture, stainless, etc.
ठीक है, इन स्कूल डेस्क बेंच एक्सेट्रा दीज आर द प्राइवेट प्रॉपर्टी, दे आर यूज बाय द स्टूडेंट एंड द स्कूल एंड वी शुड टेक केयर ऑफ देम। कई बच्चों की भी आदत होती है स्कूल के डेस्क पे वो पेंसिल से थोड़ा सा स्क्रेच करते हैं, दीज आर वेरी बैड हैबिट्स, प्लीज स्टूडेंट्स व्हेन स्कूल विल ओपन डोंट डू दैट, बिल्कुल मत करिएगा वो सब, ठीक है। नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड विद सेकेंड टॉपिक दैट इज पब्लिक प्रॉपर्टी। पब्लिक एंड नेशनल प्रॉपर्टीज आर द एसेट्स और द प्रॉपर्टी विच द पीपल ऑफ कंट्री जॉइंटली यूज एंड ओन। इसका मतलब होता है कि पब्लिक प्रॉपर्टी को आप नेशनल प्रॉपर्टी भी कह सकते हैं, क्यों? क्योंकि ये पर्टिकुलरली हमारी इंडिया के हिस्ट्री और पास्ट को रिप्रेजेंट करने के साथ साथ हमारे कल्चर, हमारे ट्रेडिशन, हमारी बहुत सारी चीजों को ये मतलब बहुत ही वर्ल्ड लेवल पे शो करने के काम आता है। इन दैट केस हमारा ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम इन्हें प्रोटेक्ट करें। पब्लिक प्रॉपर्टी कैन बी क्लासिफाइड इनटू थ्री मेन टाइप्स, ऑलराइट। सो द फर्स्ट कैटेगरी ऑफ पब्लिक प्रॉपर्टी इंक्लूड्स रोड, रेलवे, बसेस, पावर स्टेशन, टेलीफोन एक्सचेंज। ये सारी बहुत ही इंपॉर्टेंट पब्लिक प्रॉपर्टीज होती है जिसे कि हर इंसान यूज कर सकता है, ठीक है। द सेकेंड टाइप ऑफ पब्लिक प्रॉपर्टीज इंक्लूड लेक्स, पार्क, प्लेग्राउंड एंड म्यूजियम्स। फॉर एग्जाम्पल, जब आप नौका विहार जाते हैं यहाँ पे या जू में जाते हैं तो ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ आपकी फैमिली जाएगी, बिल्कुल नहीं है ऐसा। दैट मीन्स आप भी जा सकते हैं, मेरी फैमिली भी जा सकती है, अनदर फैमिली भी जा सकती है, आपकी कॉलोनी से और भी लोग जा सकते हैं, ठीक है। क्यों? बिकॉज दैट आर पब्लिक प्रॉपर्टीज एंड एवरी वन कैन यूज दैट, ऑल राइट। द थर्ड टाइप ऑफ पब्लिक प्रॉपर्टी इंक्लूड हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स सच एज फोर्ट, स्तूप्स, टावर, टेम्पल्स एंड केव्स। जब भी आप किसी मंदिर में जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल गोरखपुर की बात की जाए तो गोरखनाथ टेम्पल, जब आप गोरखनाथ टेम्पल में जाते हैं तो वहां पे भी आप देखे होंगे कि मंदिर में बहुत से लोग आते हैं अलग अलग घरों से, अलग अलग ट्रेडिशन से। सो दैट इज कॉल्ड पब्लिक प्रॉपर्टी, जहां पे कि कोई भी जा सकता है। पब्लिक प्रॉपर्टी बिलोंग टू ऑल ऑफ अस एंड इट इज मेंटेन थ्रू म्यूचुअल कोऑपरेशन। इसको कैसे मेंटेन करते हैं? जैसे कई सारे ट्रस्ट होते हैं जो ऐसी प्रॉपर्टीज को मेंटेन करते हैं, ठीक है। कई सारे ट्रस्ट होते हैं, फिर कई सारी जगहों पे इनके लिए कलेक्शन किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल राम मंदिर, राम मंदिर बन रहा है, उसके लिए कलेक्शन हो रहा है। कलेक्शन किस लिए हो रहा है? ताकि इन फ्यूचर उसको प्रोटेक्ट किया जाए अगर किसी तरह के नेचुरल डिजास्टर का शिकार वो होता है तो, ऑलराइट। दे आर क्रिएटेड विद द एक्ट ऑफ द टैक्सेस विच वी पे। हम भी मॉन्यूमेंट्स और हेरिटेजेस को बचाने के लिए टैक्स पे करते हैं। सो दे बिलोंग टू अस। डिस्ट्रक्शन ऑफ पब्लिक प्रॉपर्टी इज आवर लॉस। अगर हमारी पब्लिक प्रॉपर्टी का लॉस होता है तो वो हमारे लिए डिस्ट्रक्शन होता है, तो स्पॉइल करते हैं, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा लॉस है। दैट मीन्स अगर सपोज कि आप किसी पोस्ट ऑफिस में जाते हैं और वहां जाके आपने डेस्क को तोड़ दिया, बेंचेस को तोड़ दिया, कुछ और डैमेज कर दिया, तो वो हमारे लिए लॉस है। क्यों? क्योंकि नेक्स्ट टाइम वो ऑफिस ओपन नहीं होगा और आपका काम वहीं पे रुक जाएगा, ठीक है। सो देयरफॉर इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर एंड प्रोटेक्ट देम फ्रॉम डैमेज। डैमेज से हमें प्रोटेक्ट करना आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑलराइट स्टूडेंट्स। सो ओपन पेज नंबर 32, द लास्ट टॉपिक ऑफ द चैप्टर, दैट इज नीड टू प्रिजर्व पब्लिक प्रॉपर्टी। मतलब क्यों पब्लिक प्रॉपर्टी को प्रिजर्व करने की जरूरत है? अ लॉट ऑफ मनी इज इन्वेस्टेड इन द बिल्डिंग एंड देयर मेंटेनेंस, इट इज आवर लॉस इफ वी डैमेज देम। बहुत ही बिग अमाउंट लगता है पब्लिक प्रॉपर्टी को बनाने में। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई भी रेलवे स्टेशन या अगर एयरपोर्ट, अगर फॉर एग्जाम्पल एयरपोर्ट को लेते हैं, अगर एयरपोर्ट बनाया जाता है तो इतने बड़े अमाउंट, इतने बड़े स्केल पे बनता है वो, इतना बड़ा एरिया कवर करता है। इन दैट केस अगर ये नहीं हो पाता, अगर वो डैमेज होता है तो उससे क्या होती है? एक तो हमारी पब्लिक प्रॉपर्टी लॉस होती है, एंड द सेकेंड पॉइंट दैट इज हमारा मनी, जो इन्वेस्टेड मनी होता है वो भी लॉस में चला जाता है। द गवर्नमेंट हैज ट्राइड इट्स बेस्ट टू प्रोवाइड फैसिलिटीज सच एज गुड ट्रांसपोर्ट सिस्टम, हेल्थ सेंटर्स एंड एजुकेशन इंस्टीट्यूशन। देयरफॉर वी शुड कोऑपरेट एंड हेल्प आवर गवर्नमेंट टू प्रिजर्व पब्लिक प्रॉपर्टी। गवर्नमेंट का काम होता है कि वो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जैसे कि स्कूल, कॉलेजेस, ये सब चीजें बनाते हैं, और इस तरह की चीजें बनाने के बाद जैसे कि बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल्स बनते हैं, जैसे एम्स बन रहा है यहाँ पे, तो इस तरह की चीजें बनाने के बाद ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम उसे कैसे प्रोटेक्ट करें, ऑलराइट।
Heritage sites and monuments are the traces of our country and our national heritage bear testimony to our history. Hence, it is our duty to preserve them. The national, आपको कैसे पता चलता है कि वो it is that is Taj Mahal. All right, that is Red Fort. All right, that is Gorakhnath Mandir. और इसके बाद आपको मन होता है, आपकी क्यूरोसिटी होती है कि इसके पीछे की स्टोरी को जाना जाए. किसने बनाया ताजमहल, किसने बनाया रेड फोर्ट, हु बिल्ट गोरखनाथ मंदिर. ऑल राइट, सो हमारे अंदर बहुत क्यूरियोसिटी होती है. और फिर हम कह सकते हैं कि हमारे इंडिया में सेवन वंडर्स में से एक वंडर, सेवन वंडर ऑफ द वर्ल्ड में से वन वंडर ताजमहल हमारे इंडिया में है. तो ये जो हम रिप्रेजेंट करते हैं, अगर ये किसी भी तरह से डैमेज हो जाए, इन दैट केस हम क्या होगा, वो हमारे लिए बहुत बड़ा लॉस होगा. सो वी हैव टू प्रिजर्व देम, वी हैव टू प्रोटेक्ट देम. ऑल राइट, नेचुरल फॉरेस्ट, ग्रास लैंड, लेक्स एंड अदर वाटर बॉडीज आर एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आवर एनवायरमेंट. हेंस इट इज आवर ड्यूटी टू प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व द एनवायरमेंट अराउंड अस. दैट मीन्स जो वाटर बॉडीज की तरह पब्लिक प्रॉपर्टीज काउंट होती है, जैसे कि लेक, उसमें गंदगी ना डालें आप. जैसे कि वाटर पार्क में आप खेलने जाते हैं, वहां पे गंदी चीजें ना फेंके, चिप्स और कुरकुरे के पैकेट्स ना फेंके, चॉकलेट्स के पैकेट ना फेंके. आप जितना साफ करेंगे, जितना एरिया कवर करेंगे आप नीट एंड क्लीन रखने के लिए, उससे ज्यादा बेटर कोई ऑप्शन नहीं है. क्यों? क्योंकि इससे क्या होगा, आपका जो मॉन्यूमेंट है, हेरिटेज है, जो इस तरह की पब्लिक प्रॉपर्टीज है, ये क्या होगी, बहुत ही ज्यादा अच्छी तरीके से रहेगी. एंड By protecting public property, we help our nation on its march towards progress. हम अपने नेशन को वर्ल्ड वाइड लेवल पे रिप्रेजेंट करेंगे फॉर प्रोग्रेस. ऑल राइट, सो दिस वॉज द एक्सप्लेनेशन ऑफ चैप्टर नंबर 5, पब्लिक एंड प्राइवेट प्रॉपर्टीज. नाउ योर होमवर्क इज जस्ट रीड पेज नंबर 30, पेज नंबर 31, पेज नंबर 32. एंड इफ यू हैव एनी डाउट, एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग चैप्टर नंबर 5, then please contact me. I will solve your problem. You know that very well. All right, student, take care. Bye. See you.